बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उमर अहमद, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवैसी ऑटोज़। तो ये देख सकते हैं, ये मोटरसाइकिल मेरे पास आया हुआ है। ये 2021 मॉडल है, लेकिन इसके जो टैंकी टापे हैं वो बिल्कुल देसी हैं। लेकिन इसमें जो है वो अजीब सी आवाज़ आ रही है, वो आपको मैं सुनाऊँगा। ऐसी आवाज़ आ रही है कि जैसे चौथे गियर की जो गिरारी है वो टूट गई है। चलने में जब इसको चौथा गियर देता है कस्टमर और स्पीड देता है तो ये आवाज़ करने लग जाती है। आज मैं आपको बताऊंगा ये आवाज़ कौन-सा होता है और किस वजह से ये आवाज़ करती है। जो न्यू मैकेनिक इसका इंजन खोल देते हैं या खुद मालिक इंजन खुलवा कर सेट करने करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो आवाज़ होता है वो किसी और चीज़ का होता है। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, तो ये देख सकते हैं, ये सही टापा है। तो ये चेक करें, ये आवाज़ कर रहा है। जैसे ही ये हवा का प्रेशर आता है तो ये आवाज़ करने लग जाता है, कट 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 ऐसे आवाज़ करता है। जैसे मोटरसाइकिल का के गियर जो है वो टूट गई है, गियर गिरारी चौथे वाली, तो ऐसे आवाज़ करता है। ये चेक करें, ये आवाज़ आप सुन रहे हैं, मैं आपको आवाज़ भी सुना रहा हूँ। और ये आवाज़ इसीलिए है कि इसके जो साइड नक्के होते हैं वो बिल्कुल लूज़ हो गए हैं, ढीले हैं। और टैंकी का जो नक्का होता है उसके ऊपर एक रबर लगा होता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये तो टापा मैं खोल कर आपको चेक करा देता हूँ। ये चेक करें, ये टापा मैंने खोल लिया। अब ये चेक करें, ये जो टैंकी वाला नक्का है इसके ऊपर एक रबर लगा होता है जो इसके ऊपर बिल्कुल ही नहीं लगा हुआ। तो ये ज़्यादा खुला है, इसी वजह से ये टापे वाली जो साइड है, सुराख है, ये बिल्कुल थोड़ा खुला है और उसके ऊपर जो है वो रबर नहीं लगा हुआ। तो इसी आवाज़ को बंद करने के लिए या तो आप टेप सॉल्यूशन लगा सकते हैं, या इसी नक्के टैंकी वाले को अंदर दबा कर आप फिर टापा जो है वो लगा देना है। तो अब मैंने इसको जो है वो अंदर वाली साइड से हल्का सा दबा दिया है। अब मैं आपको फिट करके दोबारा चेक करा देता हूँ। ये चेक कर सकते हैं, ये टापा मैं आपको फिट करके फिर वही आवाज़ चेक कराऊँगा। तो ये टापा भी आप आसानी से फिट कर सकते हैं और खोल भी सकते हैं, लेकिन ये आवाज़ आप चेक करें बिल्कुल भी नहीं है, और ये टापा भी जो है वो मज़बूत हो गया है। अक्सर कर हमारे जो न्यू मैकेनिक होते हैं वो परेशान होते हैं जब इस जैसी आवाज़ आती है मोटरसाइकिल चलने में। जब स्पीड देते हैं तो मोटरसाइकिल चलने में यही आवाज़ करती है, तो वो इंजन खोल लेते हैं या कस्टमर जो है वो इंजन खुलवा लेते हैं। लेकिन ये जो आवाज़ होता है ये साइड टापों का होता है, टैंकी टापों का होता है, क्योंकि ये देसी टैंकी टापे होते हैं और इसके जो रबड़ होते हैं वो भी बिल्कुल नहीं लगे होते। उस वजह से ये आवाज़ करते हैं। जब गाड़ी स्पीड में जा रही होती है, हवा का प्रेशर होता है, तब ये टैंकी टापे जो हैं ये टक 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 का आवाज़ करते हैं। तो ऐसे महसूस होता है कि मोटरसाइकिल की जो चौथे गियर वाली गिरारी है वो टूट गई है, इसलिए ये आवाज़ कर रहा है। लेकिन इसी का जो आवाज़ था वो टैंकी टापों का था, और गाड़ी टैंकी टापों का भी आवाज़ करती है क्योंकि उसके रबड़ नहीं लगे होते। जब रबड़ नहीं लगे होते तो ये खुले हो जाते हैं, लूज़ हो जाते हैं। जो हवा से जो है ये हिलते रहते हैं, वाइब्रेशन करते रहते हैं, तो ये आवाज़ आना शुरू हो जाता है। तो इसी वीडियो के साथ ओवैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त, मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।